वेलकम टू समीर मलिक हार्ट केयर फाउंडेशन फंड, अ प्रोजेक्ट रन बाय हार्ट केयर फाउंडेशन ऑफ इंडिया। इस समय दीपक बच्चन हमारे साथ में है। दीपक बच्चन जी का डॉक्टर के अग्रवाल जी जो फाउंडेशन के प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने ऑपरेशन करवाया था। पोस्ट ऑपरेशन के बाद में दीपक जी एक दो बार आ चुके हैं। नाउ ही इज फीलिंग हेल्दी। अब सब ठीक ठाक से लगता है। उसके बाद इन्होंने एक छोटी सी परफॉर्मेंस भी, दीपक एक गायक हैं, अपनी परफॉर्मेंस भी दे चुके हैं। आज ये एक फॉलो अप चेकअप के लिए आए थे और डॉक्टर साहब ने एक फॉलो अप इको के लिए इनको जो है फ्राइडे को फिर बुलाया हुआ है। तो फ्राइडे एक बार आके ये अपना जो रूटीन जो एक फॉलो अप रहता है इको का, वो लोग ही उनको जो है करवाएंगे वहाँ पर। थैंक यू वेरी मच।